रिकॉर्डिंग. गुड मॉर्निंग किड्स. ओके, आज अब हमेशा हम हर वीक एक फन क्लास करते हैं ना. लास्ट वीक हमने क्या किया था, हमने एनिमल्स देखे थे, तो इस बार हम म्यूजिक एक्वेरियम में गए थे. थैंक यू तस्मिया. तो इस बार हम लोग म्यूजिक सीखेंगे, कुछ अलग तरीके से म्यूजिक सीखेंगे. आप सब लोग को पता है ना कि कौन से इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं म्यूजिक के, करेक्ट? तो आज अलग सीखेंगे. हमें सिखाने के लिए है यहाँ पे नाइजल सर. ओके, नाइजल सर. तो वो हमें कुछ अलग सिखाने वाले. आप सब अपना वीडियोस ऑन करेंगे और उनसे सीखेंगे. अगर कोई क्वेश्चन होगा या आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप हैंड रेस करेंगे, अनम्यूट नहीं करेंगे. पहले हैंड रेस करेंगे, जब हम तुम्हारा नाम लेंगे तब आप अनम्यूट पे आओगे. अंडरस्टूड? ओके, ऑल राइट. ओवर टू यू नाइजल सर. हैव अ फन क्लास गाइस. थैंक यू आकांक्षा. हाय एवरीबॉडी, गुड मॉर्निंग. माय नेम इज नाइजल. गुड मॉर्निंग सर. गुड मॉर्निंग सर. Good morning. Good morning. Good morning, sir. Okay. Can you all see me? Yes, sir. Yes, sir. Oh, great. But I cannot see everybody, so I need to see everybody in order to take this class. So, मुझे क्लास लेने के लिए आप सबको देखना पड़ेगा पहले. So, I need you all to put a camera on, please. Okay, sir. Arfa, Trihan, Husna, Priyanka. Hi, sir. Tasmiya, Simran, Ina, Mubashira. Come on, sab apna videos on karenge. Yes. Aaj koi apna video band nahi karne wala. Hamesha aap log ko mera chehra dekhna hai. Aaj mujhe aapka chehra dekhna hai. Aur mujhe bhi aapka chehra dekhna hai. Fakhruddin, Husna, Tasmiya, come on. Everybody's videos on. Tu bhi aap karte rehna. Thank you, Shahbaz, for going on mute. Hina, Mubashira, thank you Simran, Rehmat. Hi, it's okay. Simran. It's okay, कोई कुछ नहीं बोलेगा. सब अपना videos on करेंगे. और सबके पास अपना अपना डब्बा है. डब्बा, bucket, compass box, very good, Shabaz. Yes, sir. Rehan, nice dabba. Everyone else, Simran, आपका डब्बा कहाँ है? Fakhruddin, Asma, Hina, come on, put your videos on jaldi. Munisa, you have your dabba? Aapka dabba kahan hai? Ma'am, I will not on. Your voice will break. I will on the video then. Acha, theek hai. But are you sitting with a dabba? Yes, ma'am. Perfect. Okay. Okay, Hajira, I want to hear the sound of a dabba. Umez. I know that's you, Umez. So sit with your dabba and put your video on. Okay, theek hai. So, let's start. Okay. So, now first question I want to ask you all. Is what sounds can we make? What instruments do you all know? आप लोगों को कौन सा instrument पता है? You can unmute yourself and let me know what instruments you all know. Or you can send it to me in the chat box. आपको कौन सा instrument पता है? जैसा कि guitar, drums, flute. Which all instruments do you know? मेरे को बताओ आपको कौन सा instruments पता Piano. है? Piano, very good. Anyone else? आपको कौन सा इंस्ट्रूमेंट्स पता है? सर, गिटार. गिटार, वेरी गुड वेरी गुड. आपको पता है गिटार बजाने? यस सर. अरे वाह, गिटार भी आता है आपको. ड्रम, देयर इज ड्रम आल्सो. रिहान सेज ड्रम, वेरी गुड. गिटार बजाना. देयर इज ड्रम. यू ऑल नो वायलिन. डू यू ऑल नो ट्रम्पेट? सर वायलिन. सर पियानो इज कमिंग फॉर मी. करेक्ट, पियानो, वायलिन, वेरी गुड वेरी गुड. नाउ What do we do with these instruments? हम ये instruments के साथ क्या करते हैं? हम music बजाते हैं, बराबर? Yes. Correct. But क्या हम हमारे body के साथ music बजा सकते हैं? आप drum को ऐसा वो stick से मारते हो तो आवाज आता है.
पर हम अपनी क्लैप भी करते हैं तो आवाज आता है, बराबर? करेक्ट, देयर इज अ साउंड, वेरी गुड. नाउ ओके, सो नाउ आई वांट यू ऑल टू क्लैप वंस लाउडली. ओके एवरीवन, वंस, 3 2 1 गो. वेरी गुड. नाउ आई वांटेड टू क्लैप विद योर हैंड्स टुगेदर लाइक दिस. ओके okay, now I want you to clap with your hands like this. You see my hand? Very good. Can you hear different sounds when you're clapping with your different positions? आप जैसे हाथ बदलते हो अलग अलग आवाज आता है? Yes, sir. Very good. Now ऐसा ही आप अपने body के साथ और कैसे कैसे आवाज निकाल सकते हो. I'll show you another one like this. Snapping. That is called snapping. Very good. Who was that? Who said snapping? Dasmia. Dasmia, very good. Snapping, snapping. I know another sound. Okay, ये sound सबको आता है. पक्का वाला आता है. Okay, I want everyone to do this sound. Okay. You take one finger. You put it on the side of your mouth. Correct? Can you make that sound for me, please? Nice, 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 nice. Rehan is very loud. Very good. What other sounds can you make? Rehan, can you put your video on too? I want to see you as well. Show me what all sounds you can make. Any other sound do you know to make with your mouth? Whistle, very good. Very good. There's a whistle. What else? What other sounds can you make with the mouth? So talented, yeah, so talented. So many different whistles. Okay, can we make this sound? Hurry. All musicians, everybody are musicians here. Very good, very good. We can make so many different sounds with our body itself, with our mouth, with our hands. We can make so many sounds. Now I want everybody to go back on mute. Everybody go back on mute. Rehan, go on mute. Okay. So now we all know that we can make many sounds with our mouth, with our hands, okay, with our body. So if we tap our chest like this, there is sound. So correct. We can make many sounds with our body. Now what does sound do? Okay. Now because of sound, we have music. So, जब हम लोग साउंड हो ये अलग अलग जो साउंड है इसको हम साथ में डालते हैं ओके तभी बनता है म्यूजिक ओके नाउ शाबाश टेल मी व्हिच इज योर फेवरेट सॉन्ग अनम्यूट योरसेल्फ एंड टेल मी योर फेवरेट सॉन्ग सर राधे राधे यस सर वेरी गुड सिमरन व्हिच इज योर फेवरेट सॉन्ग आपका फेवरेट गाना कौन सा है सिमरन Who, sir? आपका फेवरेट गाना कौन सा है? I am a sixth class. हाँ सिमरन पर आपका फेवरेट गाना कौन सा है? मैम I am. Which is your favorite song? Soon Sony. अरे वाह. What are you saying, other Simran? This other Simran. What are you saying? Okay, let's go to Rehmat. Rehmat Unisa, what is your favorite song? So my favorite song is Jaldi. Who said Bella Chow? Hazira says Bella Chow. Hazira? That's Umez. Yeah. Okay. Umez, do you like Bella Chow? Who showed you this song? Is it Neil sir? Is it Akansha ma'am? Who showed you this song, Bella Chow? Very nice. Even I like Bella Chow. I watch in movie.
Oh, very nice, very nice, very nice. So now, these are our favorite songs. We heard each other's favorite songs. Now, what makes the song? How do we make a song? Okay, we put together different beats. We put together different instruments like the guitar, the violin, the piano. Correct? Now, all these different instruments, ab log ye sab instruments ko sab saath mein bajayenge, tabhi banta hai ek gana. Correct? But aaj hum log iska ek part seekhenge, wo hai beats. ठीक है, हम सब लोग को बीट्स पता है. ठीक है, हर टाइम कोई भी गाने में जो हम बीट्स पे नाचते हैं बराबर. यस सिमरन, व्हाट सॉन्ग यू वांट टू टेल मी अबाउट? बीट बॉक्सिंग. अरे बीट बॉक्सिंग, हु डज बीट बॉक्सिंग हियर? इफ यू वांट टू बीट बॉक्सिंग, या लेट्स डू बीट बॉक्सिंग. I won't be here you do beatboxing, but you have to put a camera on. Only then can you do beatboxing. Sun Sonia. Okay, great. Now we all have our dabbas with us. Okay, just like our hand made different sounds. अपना जैसे हमने हाथ ने अलग-अलग आवाज़ किया, जैसे हम लोग अलग-अलग साइड में बजा रहे हैं. वैसा हमारा डब्बा जो है, जो भी हमारा डब्बा है, वो अलग अलग आवाजें करेगा. आप जहां बजाओगे वहां उस हिसाब से. ठीक है, अगर आप सेंटर में बजाओगे अलग आवाज आएगा, अगर आप साइड में बजाओगे अलग आवाज आएगा. ट्राई करो अपने अपने डब्बे पे सेंटर का. यू विल ट्राई विद योर डब्बा सेंटर साउंड. ओके, now we will all try the side sound. Okay, let's on all our dabbas, let's try whatever the sound is on the side. Okay, when we do any action it gives sound. Very good. When you do any action on your dabbas, it will give you a sound. Now with me I have what is called a djembe. Okay, this instrument is called a djembe. Now your dabbas also will do the same job as a djembe. आपके डब्बा से भी ऐसे अलग टाइप का आवाज आएगा. Very good. Okay. So now I want all of us to play. Okay. I want us all to play together. Okay. On the count of four. When I say 1, 2, 3, 4, that's when I say four. We all have to hit. Okay. Everyone ready? Only when I say four we have to hit. Otherwise, you don't hit. Okay. 1, 2, 3, 1, 2, 3, hit. 1, 2, 3, hit. 1, 2, 3, hit. Very good. Very good, Shabaz. Shabaz got it right. Shabaz is doing better than me. Very good, Shabaz. Thank you, sir. Okay. Now we will hit on 2 and we will hit on 4. Okay. Correct? Now we will hit on 2 and we will hit on 4. Very simple. Okay. Everybody. I need everybody to put your videos on, please. Please put your videos on. How will I see you playing? Playing together, na? Cabinet, ma'am. Kya hua, Rihan? Ma'am, main ek baja rahi hoon. Haan, to dono baja lo. Sir, jo bol rahe ho, uske hisab se bajao. Aise hi mat bajana chalo karo. Yes, Tabassum. Ma'am, 1 minute I will leave, ma'am. Okay, then join again. Yes, ma'am. Okay. Tabassum, while Tabassum goes and comes back, जब तक Tabassum जाके आती है, हम लोग अभी 2 और 4 पे beat बजाएंगे, ठीक है? Everyone ready? Ready, ready, yes, ready? Ma'am. Perfect. In 3, 2, 1, go. 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3,
Now, do we all know how to play on a beat? Okay, we have to clap. Everyone knows how to play on a beat now. Okay, now I want you to try a beat that I am playing. Shabaz, go on mute, Baba. Okay, very good. Now I will play a beat. I want you to try the beat that I am playing after me, okay?
Everyone ready? Can I get a thumbs up? Everyone is ready? I want to see thumbs up. Jessica is ready. Great. Rihan is ready. Shabaz is ready. Simran is ready. Ayan, I want to see thumbs up, Ayan. Ayan is showing me the roof. It's okay. Okay, now everyone is ready. Most of them are ready. Now I will play a beat. After me, y'all will play. Okay? In 3, 2, 1, go. Now everyone will play together, okay? You'll play this beat. 3, 2, 1, go. Your voice is not coming. Yes, sir. Yes, sir, you're not coming to everyone's voice, sir. Sir, your voice is not coming. Can you hear this? Yes, sir. No, sir, your voice is not coming. My voice is not coming. Okay, you can either hear the instrument or you can hear me. So when I play the instrument, I will try not to talk, okay? Okay, sir. But sir, can you all hear the beat? Can you all hear the beat? Okay, 1 second. Everybody go on mute. Everybody go on mute. Rehan, go on mute. Sir, your voice is not coming. I got Simran, 1 minute. Everybody go on mute. Okay. Okay, so I'm going to play a beat for everybody. I want everyone to play this beat with me. Okay, but be on mute. Everyone is on mute. There no one removes mute until I tell you to remove it. Okay. In 3, 2, 1, go. Sir, not come, sir. Sir, not come your voice to this tabla. Okay. So, okay, now but you'll all know to play the beat, right? So I want you all to at the count of three, I want you all to unmute. No, sir. And no, sir. Rihan, wait. Let sir finish talking, then you talk. Okay. At the count of three, I want you all to unmute. When I say 1, 2, 3, I want you all to unmute. I want you to play your instrument, your plate, your dabba, whatever you have. I want you to play your favorite beat. Okay. Everyone ready? Okay, sir. Everyone unmute together and play your favorite beat. Okay. I want to see you all play and I want to hear you all of you all play. 3, 2, 1, go. Can you only Rehmat? Shabaz, I can't hear you. Shabaz, unmute. Subrit, unmute and play. Very good, very good, very good, very good. Now we all know how to play the instrument on a beat. Okay, we all know how to play an instrument. So now there is any percussion. Okay, there's any kind of instrument like this, a drum, a dabba. Can we all play that? Can we all play that whenever there's an instrument? Okay. Do we all like music? Okay, let me know in the chat also, okay? Do we all like music? Akansha ma'am, you also with us, no? Yes, yes. We all like music. Yes, okay. Of course, everyone likes music. Everyone loves music.
Now, for music, we all need to learn to play some instrument, okay? And for instruments, now very simple. We don't need to have an instrument. We can pick up our dabbas and play. Okay? So next time you hear your favorite song, pick up your dabba from the kitchen, go pick up your plate and play along with that. Okay? Next time your favorite gana baje, so go and pick up your dabbas from the kitchen, pick up any plate, pick up anything around you, chair pe, table pe, सीख लो एक बीट सीख लो आपके आपके फेवरेट गाने पे अलग अलग बीट सीख लो शाबाश एक फुल ऑर्केस्ट्रा के साथ बैठा है चम्मच प्लेट वेरी गुड शाबाश वेट वेट नाउ फॉर लाइक आई थिंक फॉर 30 सेकंड्स आई वांट शाबाश टू प्ले समथिंग फॉर अस ओके ओके शाबाश वी आर गोइंग टू पुट यू ऑन स्पॉटलाइट आई वांट शाबाश टू प्ले समथिंग फॉर अस Come on, Shabazz. Play something for us. Unmute yourself and play something. Everyone can see. Shabazz, unmute. Kar lo. Everyone else on mute. Come on, Shabazz. Shabazz played at least 4 different things. I know there is a spoon, there are 2 different bowls, there is a plate. Very good, Shabazz. Okay. Shabazz, mute now. Mute. Very good. Everyone give him a round of applause. Very good, Shabazz. Now, in our group, we already have one drummer. Now, Shabazz learned how to play the drums. Now, I think Hina, you want to learn the guitar? Everyone will learn different instruments now. And then Akansha ma'am will form a band in this group. Yay! Okay. Good. Rehan is going to whistle. Oh, Rehan, yeah, Rehan. Please whistle Rehan, and show us. Rehan, whistle and show us. Any song, whistle and show us. What, ma'am? Whistle karo. CD ke whistle, ma'am. Kade. Arre va. Pakrudin, aap kaun? Oh, I know the song. Jaane meri jaane band. Wohi gaana hai na, Rehan? Yes, ma'am. Bachpan ka pyar. Aapka favorite gaana. Mera bhool nahi jaana re. Main to zarur, main to bilkul hi nahi bhulunga. Mujhe bahut maza aaya aaj aap logon ke saath bajane ke liye. Okay, ye mera bachpan ka pyar zarur hai. और मुझे नहीं भूला है I love music and so I play different instruments ऐसा छोटा छोटा instruments यही सीखता हूँ मैं and I like playing and talking to all of you all today it has been great it has been amazing okay thank you so much Akansha ma'am thank you Nigel sir thank you everybody else thank you बोलो Nigel sir को thank you sir आप सबको याद है ना याद रखना जो Nigel sir ने सिखाया No problem, bacha. जो भी Nigel sir ने सिखाया वो याद रखना अभी Nigel sir ड्रॉप ऑफ करेंगे आप लोग नहीं ड्रॉप ऑफ करोगे आप लोग रुकोगे Nigel sir को बाय बोलो बाय हीना बाय सिमरन बाय अर्का बाय Tell Nigel sir bye everybody. Bye. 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 Sir, song. Sir, song नहीं है. Okay, sir चले गए. अभी आप लोग रुको. आपके लिए और भी है. Ma'am, you are song one. नहीं, मैं गाना नहीं गाऊंगी. मैं गाना गाऊंगी तो आप सब लोग छोड़ के चले जाओगे. No, ma'am. No, ma'am. No, ma'am. आपको कुछ
प्लीज मैम आपको आपको और कुछ नहीं सीखना क्या म्यूजिक के बारे में? नहीं नहीं मैं नहीं बोल रही, मैं नहीं, पहले ये खत्म करेंगे फिर जिसको आता है गाना वो गाएंगे. ओके नाउ एवरीबॉडी ऑन म्यूट, एवरीबॉडी बैक ऑन म्यूट. परफेक्ट, आप सबको मेरा स्क्रीन दिखाई दे रहा है? यस मैम. ओके क्या पार्ट क्या दिखाई दे रहा है आपको? आई म्यूजिकल एक्सपीरियंस. एक्सपीरियंस करेक्ट. एक्सपीरियंस मतलब जो अभी नाइजल सर ने हमें सिखाया वो एक एक्सपीरियंस था ना, आपने कुछ किया है, आपने कुछ सीखा है नया, करेक्ट? यस. ओके नाउ वी विल गो फॉरवर्ड. एक मिनट. ओके okay. अभी आप सब लोग हाय और आप वापस आ गए हैं. ओके अभी आप मेरे को सब चैट बॉक्स में लिख के बताएंगे कि आप सब लोग को कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट आता है, आता है या आपको पता है उसके बारे में, जितने भी जो भी आपको पता है आप चैट बॉक्स में डालो, अनम्यूट पे आके बोलो जल्दी. आपको कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में नहीं पता? हाय था बस. नो मैम. नाम तो बताओ ना. बजाने नहीं आता चलेगा, पर एटलीस्ट नाम तो पता होगा ना आपको. बैंड शादी में बजता है, कितने सारे हैं? मैम गिटार. गिटार पे आपको गिटार पता है क्योंकि आपके सर बजाते हैं. और मैम मैं भी बजाती. आप भी बजाते हो ऐसे फुल सलमान खान टाइप? नो. ओके किसी ने ड्रम बोला, किसी ने बेल बोला. वेरी गुड वेरी गुड. इवन अ बेल इज अ म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट, करेक्ट. और ज़ाइलोफोन. अमेजिंग रहमत. ज़ाइलोफोन. वायलिन. वेरी गुड वायलिन. ओके तो आप सबको इतने सारे इंस्ट्रूमेंट्स पता है, पर आपको पता है कि कौन से कि इंस्ट्रूमेंट्स कहाँ से आते हैं? हाँ ऑन म्यूट. हाथ हाथ रेस. मुझे पता नहीं कौन बोल रहा है तो हाथ रेस करके आप बोलोगे. यस फखरुद्दीन. मैम बेंच म्यूजिक. वेरी गुड. ओके तो अभी आप सबको पता है कि इतने सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं, अब आपको पता है कि ये इंस्ट्रूमेंट्स आते कहाँ से है? नहीं पता ना. तो हम आज अलग अलग इंस्ट्रूमेंट सीखेंगे कि कौन से टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं. ओके सो देर आर फोर टाइप्स ऑफ इंस्ट्रूमेंट. एक होता है विंड इंस्ट्रूमेंट. अपना विंड इंस्ट्रूमेंट फॉर एग्जाम्पल शहनाई होती है, फ्लूट होता है, वो सब आपको पता है कौन से कैसे दिखते हैं? शहनाई तो पता ही होगा आपको, फ्लूट भी पता, बांसुरी पता होगी आपको. हाँ, बांसुरी. बांसुरी. बांसुरी को इंग्लिश में फ्लूट कहते हैं. तो दोज आर विंड इंस्ट्रूमेंट्स. वो विंड इंस्ट्रूमेंट्स क्यों है? क्योंकि वो अपने मुंह से आप बजाते हो ना, जैसे हवा डाल के. करेक्ट. देन देयर इज समथिंग कॉल्ड परकशंस. परकशंस मतलब जो ड्रम होता है या अभी जो सर ने बजाया, जैसे आप डब्बा के साथ ऐसे डब्बे के साथ आप खेल रहे थे उसको ढोल. करेक्ट. वो सब तबला, वो सब परकशंस होते हैं क्योंकि उसको हम हाथ से ऐसे बैंग करके खेलते हैं. करेक्ट. फिर होता है स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट. आसमा खानुम प्लीज गो ऑन म्यूट. Who else is not on mute? मैं आसमा खानम नहीं हूँ. मैंने भूल के लिख दिया आसमा खानम नहीं, मैं अरहान हूँ. अच्छा सॉरी अरहान. अरहान आप म्यूट पे जाओगे प्लीज. अभी शाबाज ऑन म्यूट. सब म्यूट पे जाएंगे अभी. ओके फिर नेक्स्ट आती है स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट. ना हाउ मेनी ऑफ यू ऑल नो कौन सा स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट होता है? एक तो गिटार किसी ने बता दिया, दूसरा कौन सा स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट होता है? बेंच म्यूजिक. फ्रेंच म्यूजिक. मैम बेंच म्यूजिक. बेंच म्यूजिक वो कैसा म्यूजिक होता है? फखरुद्दीन अब हमें बताएगा. बताओ फखरुद्दीन क्या हो गया? ओके स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट दूसरे भी होते हैं, जैसे आप सब लोग ने सितार देखा होगा.
सितार तो पता ही होगा आपको, सितार है, गिटार है, फिर वायलिन है, उन सभी पतले पियानो नहीं, स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट्स की बात कर रही हूँ मैं, स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट, गिटार, वायलिन, वो सब के ऐसे छोटे छोटे तार होते हैं ना, तार उसको स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। फिर कीज में आता है जो जिसको हम ऐसे बजाते हैं, मतलब पियानो, पियानो को हम कैसे बजाते हैं, कीज होते हैं ना, व्हाइट कलर के कीज, ब्लैक कलर के कीज, तो उसको उसको की इंस्ट्रूमेंट्स कहते हैं। ओके तो अभी हम जाएंगे, नाउ आई एम गोइंग टू टेक यू ऑल अराउंड डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स फ्रॉम अराउंड द वर्ल्ड, कि पूरी दुनिया में से कितने सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं, ओके, जिसको हम आज देखेंगे तो एक एक करके थोड़ा सा। ओके, रिमेम्बर दीज इंस्ट्रूमेंट्स, फिर अगर आपको कल कोई पूछेगा कि मेरे को अलग अलग स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में बताओ, तो आपको पता होगा कि हम कौन से इंस्ट्रूमेंट्स की बात कर रहे हैं। ओके, इसे कहते हैं, दीज आर बेसिकली परकशन, इसको कहते हैं हम कहोन, मतलब ये देखो ये दीदी कैसे उसके ऊपर बैठ के बजा रहे हैं ना। मैम मैं ये बोला सो, ये बोल रहे थे आप बेंच इंस्ट्रूमेंट, ओके, इसको कहते हैं कहोन। और ये आता है, एक कंट्री है पेरू करके, मतलब ये खाने वाला पेरू नहीं, ऐसे फ्रूट वाला पेरू नहीं है, दूसरा एक कंट्री है जहां से वो आता है, आप वर्ल्ड मैप पे देखोगे तो आपको दिखेगा, छोटा सा कंट्री है, वहां से आता है। शाबाश, बाद में एंड में मैं आपको टाइम दूंगी बजाने के लिए, तब तक आप नई चीजें पढ़ो अभी। ओके ओके, तो इसे कहते हैं कहोन। कहोन के बाद क्या आता है, ये तो आपको ऐसे दिखने में ऐसे मजा पता होगा ना कि हम उसको ऐसे बैंग बैंग करके खेलेंगे, करेक्ट। इसको इसको कहते हैं एक बोंगो, क्या कहते हैं इसको, बोंगो, बोंगो, बोंगो। और ये आता कहाँ से है, कौन से कंट्री में आपको ये दिखेगा, अफ्रीकन, मैं अफ्रीका, अफ्रीका में, वेरी गुड वेरी गुड। और नेक्स्ट आता है जेम्बे, इसको हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे, जो मैंने ब्रैकेट में लिखा है देखो, उसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं हम इसको, जेम्बे, मतलब अभी जो नाइजर, करेक्ट, जो नाइजर सर अभी बजा रहे थे आपको, उन्होंने दिखाया था ना कि ये इसको ऐसे बजाते हैं, नाइजर सर क्या यूज कर रहे थे, जेम्बे यूज कर रहे थे, ओके करेक्ट। तो ये इसको पैरों के बीच में रख के खड़े रह के बजाते हैं, ओके। ये आता कहाँ से है, ये भी अफ्रीका में आपको मिलेगा, ये भी आपको अफ्रीका में मिलेगा, वेरी गुड, ओके। तो ये कौन से काइंड ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स हुए, मैंने आपको चार टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स बताए, तो इसमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट आएगा, देखो इसमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट आएगा, विंड, परकशन, स्ट्रिंग्स या कीज, ये स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट है, कौन सा, अरे नहीं मैम, नहीं मैम, नहीं मैम, कौन सा है, कौन सा है, ये एक्सप्रेशन, परकशन, परकशन, वेरी गुड वेरी गुड, फॉर करेक्ट, मतलब जो भी ऐसे हाथ से आप इसको ऐसे बजाओगे, बैंग करके बजाओगे, वो परकशन हुआ, आप ताली बजाते हो वो भी परकशन होता है, ओके आप ऐसे उंगली को स्नैप करते हो, करेक्ट, वो भी परकशन होता है, अंडरस्टूड, ओके। अभी नेक्स्ट देखते हैं, ये क्या है, इसको कहते हैं वायलिन, बट वायलिन से भी बड़ा है ये, इसको कहते हैं चेलो, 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 करेक्ट, ओके। ये वायलिन से भी बड़ा होता है, पर वायलिन हम ऐसे शोल्डर पे रख के खेलते हैं ना, बजाते हैं, इसको नीचे रख के बजाना होता है, चेयर पे बैठ के बजाना होता है, ओके। फिर नेक्स्ट आता है, इसको कहते हैं हम हार्ड, इतना ये छोटा भी आपको छोटा साइज भी मिलेगा और बड़ा साइज भी मिलेगा, ओके, आई विल सेंड यू,
ये कॉल के बाद मैं आपको सारे इंस्ट्रूमेंट्स के वीडियोस भेजूंगी, आप सुन सकते हो कि वो कैसे सुनाई देते हैं। ओके, और आपको ये हार्ट कहाँ से आया है, कौन से कंट्री में पहला दिखाई दिया था? युगांडा। करेक्ट। नेक्स्ट आता है ये तो आपको पता होगा, ये सब किसी ने, ये गिटार नहीं है, ये गिटार नहीं है, सितार। ये सितार है। सितार तो आपको पता है ना कैसे सुनाई देता है? सितार तो ये हमारे कंट्री से आया है, इंडिया का है सितार। तो मैं सुन के नहीं, मैं देखती हूँ। देखा है ना आप सब लोग ने सितार? तो हाँ, मैं तो देखा। करेक्ट, वेरी गुड। तो दुकान में देखा था ना? हाँ, तो मैं आपको इसके बाद, कॉल खत्म होने के बाद, मैं आपको वीडियो के लिंक्स भी भेजूंगी, आप वो भी देख लेना और सुनाई देगा आपको कि ये कैसे सुनाई देते, सबके अलग अलग होते। तो ये कौन से टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स हुए हैं? प्लीज हुआ, विंड हुआ, परकशन हुआ, या स्ट्रिंग हुआ? स्ट्रिंग। किसने बोला? स्ट्रिंग। वेरी गुड, स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट्स हुए। वेरी गुड, जिसने भी स्ट्रिंग बोला ये अपने आपके लिए ताली बजा। वेरी गुड। ओके, अभी नेक्स्ट देखते हैं। ये क्या आया? इसको कहते हैं, ये भोपू। करेक्ट, भोपू जैसे दिखता है पर ये भोपू नहीं, इसको कहते हैं क्लैरिनेट। क्लैरिनेट। ओके, करेक्ट। तो ये कौन से कंट्री से आया? जर्मनी से। जर्मनी, वेरी गुड। अभी जो नेक्स्ट वाला दिखाऊंगी ना, वो एक बहुत ही अलग काइंड ऑफ इंस्ट्रूमेंट है। ओके, ट्राई करो इसको प्रोनाउंस कैसे करते हैं। इट इज कॉल्ड, एग्जैक्टली, क्योंकि नए ये इंस्ट्रूमेंट हम देखते नहीं है नॉर्मली, हम यहाँ पे यूज नहीं करते। डिजरीडू, इट्स कॉल्ड डिजरीडू। डिजरीडू इतना डिजरीडू। करेक्ट, बहुत ही लंबा इंस्ट्रूमेंट है ये, मैं आपको इसका भी वीडियो भेजूंगी, आप देखो कैसे है। ओके, तो ये आपको पहले कहाँ मिला था? ऑस्ट्रेलिया में। आपको पता है ऑस्ट्रेलिया कहाँ आता है? बस ऑस्ट्रेलिया इंडिया के पास में ही आता है, बाजू में ही है इंडिया के। करेक्ट, ऑस्ट्रेलिया कहाँ आता है? इंडिया के, नहीं पता? ठीक है, तो अभी कॉल के बाद आप वर्ल्ड मैप देखोगे और ये सारे कंट्रीज ढूंढोगे। ओके मैम। ओके, मैं आपको ये प्रेजेंटेशन भी भेजूंगी, आप सारे कंट्रीज देखोगे। ओके मैम। ओके, वर्ल्ड मैप पे। तो इसको कहते हैं हम डिजरीडू। तो अब ये कौन से टाइप का इंस्ट्रूमेंट आया? विंड इंस्ट्रूमेंट, स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट। मैम, विंड इंस्ट्रूमेंट। विंड इंस्ट्रूमेंट, वेरी गुड, वेरी गुड। आई एम सो, आप सब लोग को इतना अच्छे से आ रहा है, आई एम सो प्राउड ऑफ यू ऑल। ओके, ये तो पता ही होगा आपको, ये पियानो नहीं है, ये हारमोनियम है। हारमोनियम तो पता हो गया ना आपको? हाँ मैम, मुझे पता है। सुना भी होगा, बहुत बहुत हारमोनियम तो बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा। पर हारमोनियम इंडिया में, पर पहले इंडिया में नहीं था, नहीं था, पहले आया फ्रांस में। फ्रांस में पहले आपको हारमोनियम मिला था, उसके बाद वो लोग इंडिया, जब आपको पता है, आपने SST में पढ़ा होगा या हिस्ट्री में, कि ब्रिटिशर्स भी इंग्लैंड से आके इंडिया में बैठ गए थे। नहीं आपने नहीं पढ़ा? आपको नहीं पता? यस मैम। ब्रिटिशर्स और इंग्लैंड में से वो क्वीन और सब भी आए थे इंडिया में और इंडिया को रूल कर रहे थे। Yes, ma'am. करेक्ट, जब वो लोग आए थे तभी उनके साथ हारमोनियम का इंस्ट्रूमेंट भी आया था, वो लोग इंडिया में लेके आए हारमोनियम और फिर हम लोग ने खुद ऐसे अपना बना लिया था। ओके, अभी नेक्स्ट, ये सब तो आपको पता होगा। कीबोर्ड। करेक्ट, तो पियानो अलग होता है और कीबोर्ड अलग, सुनाई एक जैसे ही देता है। ये तो मेरे पास भी था, पहले टूट गया ये। अरे इट्स ओके, नो प्रॉब्लम। पियानो के लिए आपको इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत नहीं होती, इसको आपको इलेक्ट्रिसिटी के साथ कनेक्ट करना होता है। ओके, इसलिए इसको इलेक्ट्रिक कीबोर्ड कहते हैं। ओके, ये कहाँ से आया था पहले?
ये होगा इटली इटली से करेक्ट इटली करेक्ट कि पहले इटली में उन लोग ने बनाया था फिर पूरी दुनिया में मशहूर हो गया ओके ये तो बच्चे बच्चे लेके फिरते हैं दोनों करेक्ट ये बच्चे बच्चे लेके फिरते क्योंकि बहुत आसान है सीखने के लिए इतना डिफिकल्ट नहीं है सीखने के लिए मैंने भी सीखा था ये देखा था ये हाँ मैंने भी सीखा है ये इंस्ट्रूमेंट इलेक्ट्रिक की ओके तो अभी ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट हुआ पियानो हुआ पर कौन सा परकशन विंड स्ट्रिंग या कीज कीज वेरी गुड मैं बोला पहले वेरी गुड जिसने भी बोला वेरी गुड सब अपने आप को एक ताली देंगे ओके अब आपको पता चल गया कि कौन से अलग अलग टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स हैं कौन से इंस्ट्रूमेंट्स हमने पढ़ा मेरे को जल्दी से एक एक करके नाम बता दो हमने हार्प फिर चैट बॉक्स पे भी आप डाल सकते हो हार्प स्ट्रिंग फिर चेलो फिर वेरी गुड चलेगा कोई भी बता दो मैं बोला था ना शीशे चेलो मैम रिंग नहीं पकड़ी नहीं पैसे का कीबोर्ड हाँ इलेक्ट्रिक कीबोर्ड फिर मैम ये देखो मैंने स्क्रीन पे डाला डिजरीडो वेरी गुड फिर स्ट्रिंग सितार फिर नहीं होता मेरा बांगो जेम्बे गिटार उसको कहते हैं जेम्बे वेरी गुड ओके तो अभी आपको इतने सारे नए इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में पता चला करेक्ट पता चला मुझे सबको पता चला ना ओके वेरी गुड तो अभी आप सबके लिए अभी हमेशा जब हम कुछ नया सीखते थे रोहिणी मैम और को सर जीनू सर एक टेस्ट लेते हैं ना हाँ तो अभी आपके लिए देखो स्क्रीन पे क्या है ग्रेट सिक्स ग्रेट एट मैम सी आई एम थ्री फोर ग्रेट सिक्स एंड ग्रेट एवरीबडी ऑन म्यूट एवरीबडी ऑन म्यूट एवरीबडी ऑन म्यूट सब म्यूट पे जाएंगे पहले फिर ही बोलेगा और जिसका नाम मैं लूंगी वो पढ़ने वाला है मैम मेरा लो मैम नहीं नैसिका नैसिका लगता है गई मैम मुझे नहीं नैसिका जो स्क्रीन पे है वो पढ़ो ग्रेड सिक्स एंड ग्रेड एट मेक ए ग्रुप ऑफ थ्री और फोर स्टूडेंट्स Each friends or classmate, the way niggles are thought you something called a drums. Circle make a video with your groups like that and send it to Ram or Orchestra or Akash ma'am. Correct. Akanshka ma'am. Okay. Last date of submission is 8 October 2021. Very good. अब मैं आपको समझाऊंगी क्या करना है उसके बाद मैं आपके questions लूंगी. Okay? आप पहले नाइजल सर ने हमें कैसे सिखाया था ऐसे ड्रम बजाने के लिए या डब्बा बजाने के लिए करें जैसे शाहबाज ने वीडियो आप वैसे ही अपने फ्रेंड्स के साथ कुछ बनाएंगे मतलब एक जन डब्बा बैंग करेगा एक जन ताली बजाएगा एक जन सीटी मार सकता है वैसे ही आप अपने फ्रेंड्स के साथ करके आप डिसाइड करो आप अपने फ्रेंड्स के साथ एक ग्रुप बनाओ वो करो और उसको एक वीडियो रिकॉर्डिंग लो उसका
बहुत बड़ा नहीं चाहिए, 30 सेकेंड्स 40 सेकेंड्स जितना भी एक वीडियो चलेगा, और वो वीडियो लेके आप भेजोगे। किसको भेजोगे? रोहिणी मैम को, और को सर को, या मुझे? आपको मेरा नंबर पता है ना, ग्रुप पे है, आपके दोनों ग्रुप पे है, ग्रेड 8 के ग्रुप पे भी है और ग्रेड 6 के भी ग्रुप पे है। तो आप वो वीडियो लोगे और हमें भेजोगे, ओके? आपका, आपके पास एक वीक का टाइम है, नेक्स्ट फ्राइडे तक आप सबको ये भेजना है, ओके? नेक्स्ट फ्राइडे तक आपको ये सब भेजने की जरूरत है। व्हाट मैम? क्या मैम, क्या भेजना सर? ये वीडियो लेके, मैंने अभी एक्सप्लेन किया, आप सब लोग जो भी नाइजल सर ने सिखाया ना हमें, ऐसे डब्बा बैंग करने का, परकशंस बेसिकली, या ताली बजाने का, या सीटी मारने का, पूरे कंपटीशन हो रहा है इसलिए हम ऐसे वीडियो, हाँ कंपटीशन हो रहा है वैसे आप वीडियो बनाओगे और भेजोगे, ओके? हम भी जीतेंगे हमारी भी। आप अपना टीम बना के टीम हमें भेज, बोल देना कि कौन सा टीम है। आप मंडे को और को सर को बोल सकते हो, रिहान में, ठीक है? आप बाकी आपके फ्रेंड्स को भी पूछ लो और आप बनाओगे ये वीडियो। अंडरस्टूड? सबको समझ में आया क्या करना है? वेरी गुड, यस मैम। ओके, स्कूल में अगर कोई भी डाउट होगा तो आप और को सर को पूछ लेना या मुझे मैसेज करके पूछ लेना, मैं आपको बता दूं। ओके मैम, ओके। अभी आप सबको मजा आया? यस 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 मैम। मजा आया आपको नए इंस्ट्रूमेंट सीख के? यस मैम। ओके फाइन, वेरी गुड, यस मैम। आई एम सो ओके, यस मैम। ओके, और सर कटिंग कर लिए, हाय का सर। ओके, तो आपको याद है कि आपको क्या करना है ना आपके प्रोजेक्ट के लिए? भूलना yes, मत man. अगर आपने yes, नहीं भेजा ना तो कंपटीशन से आउट हो जाओगे आप। हाँ, आज ही जीतेंगे हम। हाँ, हम तो पक्का जीतेंगे। ठीक है, देख लेंगे कौन जीतेगा, बट रिमेम्बर नहीं तो पॉइंट्स भी नहीं मिलेंगे आपको, आपका हाँ, प्रोजेक्ट नहीं दिया आपने तो। ओके मैम। ओके शाबाश, अभी आपको एक लास्ट बार बजाना है कुछ? नो मैम। नहीं बजाना? किसी और को कुछ बजाना है? नहीं बजाना? कौन बजाएगा? मैं बजाऊंगा। ओके बजा। ओके, अभी सब अपना वीडियो ऑन करेंगे, हम एक फोटो लेंगे सब। मैम हैंडफ्री डाल के बड़ा खतरनाक साउंड आ रहा है। इट्स ओके, सब अपना एक वीडियो ऑन करेंगे। बहुत धूप है बार। तो हम एक वीडियो ले सकते हैं। आई एम गोइंग टू स्टॉप रिकॉर्डिंग नाउ, ओके?